ન્યાય આપો ન્યાય ના સૂત્રોચ્ચાર સાથે ગુજરાત મહિલા કોંગ્રેસ પ્રમુખ જેનીબેન નેતૃત્વ માંગ મહિલા સુરક્ષાની માંગ કરતું દાહોદ જિલ્લા આવેદન આવેદનપત્ર પાઠવ્યું દાહોદની નાનકડી માસુમ દીકરી પર પિશાચી કૃત્ય અને હત્યા કરનારને ફાંસીની સજા થાય અને પીડિત પરિવારને પૂરતું સરકારી વળતર મળે તે માટે દાહોદ શ્રીને આવેદન પાઠવ્યું ગુજરાત ભાજપ ની સરકાર માંગ મહિલા હત્યા ના બનાવો માંગ ઉછાળો મહિલા સુરક્ષા ને લઈ તંત્ર ની નિષ્ફળતા સામે આકૃતિ કા સાથે અનેક વેદક સવાલો કરતા પોસ્ટર બેનર સાથે ગુજરાત પ્રદેશ મહિલા કોંગ્રેસ અગ્રણી ઓએ રેલી રૂપે આવેદન પત્ર પાઠવ્યું હતું રિપોર્ટ નટવલાલ ભાટિયા गुजरात के दाहोद जिले में जो ये घटना बनी है जो ये जो दुर्घटना हुई है छह साल की महज छह साल की बच्ची आप सोचिए कि छह साल की बच्ची के साथ अगर ये होता है तो उनका जब जब हत्या हो रही थी तब तो वो वो, वो किस किस फेज से गुजरी होगी ये एक बहुत सोचने की बात है यहाँ सिर्फ हम स्टेटमेंट देते रहेंगे ये होना चाहिए वो होना चाहिए बड़ी बड़ी बातें करते रहेंगे यहाँ पे परिवार से आज हम मिले हमने सुन के बहुत आश्चर्य लगा लगा कि बहुत धक्का लगा कि बहुत अभी तक परिवार को मिलने के लिए कोई आने को राजी नहीं है भारतीय जनता पार्टी की यहाँ पे सरकार है एक सीट एक में से एक सीट जीत के आए थे तो ये एक सीट जीत के इतनी मेजोरिटी से जीत के आप साबित क्या करना चाहते हैं कि सिर्फ लोग आपको वोट देने के लिए है कि इनकी सलामती और सुरक्षा की जिम्मेदारी भी आपकी है अगर आप ये जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार नहीं है हम महिलाएं अपने हाथ में क्या हथियार ले ले तो आप हमें अनुमति दे दीजिए कि आप अभी हथियार रखने के लिए भी आप, आप आपको छुट्टी है आपको किसी कोई आपसे अत्याचार करता है आसपास में कुछ न्याय होते हैं तो आप आप खुद सजा देने के लिए भी जिम्मे आपकी जिम्मेदारी है तो हम ले सकते हैं फिर आप चाहे हमें जेल में भेज दे, जेल में डाल दे, हमें कोई नहीं है पर अगर ये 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 जो दुर्घटना हुई है उसमें फांसी नहीं हुई तो फिर आप हमें मत बोलिएगा कि ये आपने क्या कर दिया धन्यवाद